ये देखो बच्चों, डेयरी मिल्क। डेयरी मिल्क को हम इंग्लिश में डेयरी मिल्क कहते हैं और इसे हम हिंदी में डेयरी मिल्क कहते हैं। ये देखो बच्चों, किट कैट। किट कैट को हम इंग्लिश में किट कैट कहते हैं और इसे हम हिंदी में किट कैट कहते हैं। ये देखो बच्चों, 5 स्टार। 5 स्टार को हम इंग्लिश में 5 स्टार कहते हैं और इसे हम हिंदी में 5 स्टार कहते हैं। ये देखो बच्चों, पर्क। पर्क को हम इंग्लिश में पर्क कहते हैं और इसे हम हिंदी में पर्क कहते हैं। ये देखो बच्चों, मंच। मंच को हम इंग्लिश में मंच कहते हैं और इसे हम हिंदी में मंच कहते हैं। ये देखो बच्चों, स्नीकर्स। स्नीकर्स को हम इंग्लिश में स्नीकर्स कहते हैं और इसे हम हिंदी में स्नीकर्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, मिल्की बार। मिल्की बार को हम इंग्लिश में मिल्की बार कहते हैं और इसे हम हिंदी में मिल्की बार कहते हैं। ये देखो बच्चों, जैम्स। जैम्स को हम इंग्लिश में जैम्स कहते हैं और इसे हम हिंदी में जैम्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, सिल्क चॉकलेट। सिल्क चॉकलेट को हम इंग्लिश में सिल्क चॉकलेट कहते हैं और इसे हम हिंदी में सिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये देखो बच्चों, टॉबलेरोन। टॉबलेरोन को हम इंग्लिश में टॉबलेरोन कहते हैं और इसे हम हिंदी में टॉबलेरोन कहते हैं। ये देखो बच्चों, फ्रियो रोचर। फ्रियो रोचर को हम इंग्लिश में फ्रियो रोचर कहते हैं और इसे हम हिंदी में फेरियो रोचर कहते हैं। ये देखो बच्चों, मार्स। मार्स को हम इंग्लिश में मार्स कहते हैं और इसे हम हिंदी में मार्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, बॉन्टी। बॉन्टी को हम इंग्लिश में बॉन्टी कहते हैं और इसे हम हिंदी में बाउंटी कहते हैं। ये देखो बच्चों, एक्लेयर्स। एक्लेयर्स को हम इंग्लिश में एक्लेयर्स कहते हैं और इसे हम हिंदी में एक्लेयर्स कहते हैं। ये देखो बच्चों, किंडर जॉय। किंडर जॉय को हम इंग्लिश में किंडर जॉय कहते हैं और इसे हम हिंदी में किंडर जॉय कहते हैं। ये देखो बच्चों, हर्शी। हर्शी को हम इंग्लिश में हर्शी कहते हैं और इसे हम हिंदी में हर्शी कहते हैं। ये देखो बच्चों, चोको पाई। चोको पाई को हम इंग्लिश में चोको पाई कहते हैं और इसे हम हिंदी में चोको पाई कहते हैं। ये देखो बच्चों, अमूल चॉकलेट। अमूल चॉकलेट को हम इंग्लिश में अमूल चॉकलेट कहते हैं और इसे हम हिंदी में अमूल चॉकलेट कहते हैं। ये देखो बच्चों, फ्यूज। फ्यूज को हम इंग्लिश में फ्यूज कहते हैं और इसे हम हिंदी में फ्यूज कहते हैं। ये देखो बच्चों, टेम्पटेशन। टेम्पटेशन को हम इंग्लिश में टेम्पटेशन कहते हैं।